पार्ट 1 में आपने देखा कि ये लड़का किसी को भी अंदर आने नहीं देता है, जिससे बाहर के लोगों को काफी ठंड और गुस्सा आता है। अब आगे ये लड़का वाइन पी रहा होता है, तभी एक लड़की का वीडियो कॉल आता है और ये वही लड़की होती है जिसने इसकी जान बचाई थी। और लड़की कहती है कि मुझसे मिलने कब आओगे? तब लड़का बोलता है कि जल्द आऊंगा और ये लड़का इसे पीछे से मारता और इसका खाना ले लेता है। एक बिस्किट इनको देता है तो ये लोग भूखे मारे एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। ये लड़की इसे बोलती है कि मुझे ठंड लग रही है और मैं अकेली हूँ। और लड़का सीसीटीवी में देख लेता है कि ये लड़का इसे मारने के लिए बाहर खड़ा है और ये लड़का एक कुल्हाड़ी से गेट पर जोर से मारता है। इसके आगे का जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और आप कहां से वीडियो देख रहे हैं कमेंट में जरूर लिखें।